एक दिन पार्क में एक कुत्ता, एक बिल्ली और एक तोता मिले। कुत्ता खुश होके बोला, चलो दौड़ लगाते हैं। बिल्ली मुस्कुराकर बोली, वाह, लेकिन मैं तो चुपके से जीतूंगी। तोता हवा में उड़ते हुए बोला, मैं सबसे तेज हूं, देखो। तीनों ने रेस शुरू की, पर रास्ते में एक छोटा सा बच्चा गिर गया। तीनों रुक गए। कुत्ते ने उसे उठाया, बिल्ली ने उसका खिलौना लाया और तोते ने जोर से मदद बुलाई। आखिर में बच्चा मुस्कुराकर बोला, तुम सब मेरे असली हीरोज हो। और तीनों ने समझा, जीतना जरूरी नहीं, किसी की मदद करना सबसे बड़ा जीत है।